بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. سورة النساء کی آیت نمبر 85 کی ابھی تلاوت کی گئی ہے اور یہ سورة النساء کا 11 رکوع اور والمحصنات 5 پارے کا 8 رکوع چل رہا ہے. گزشتہ درس میں یہ آیت گزری تھی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا تھا فقاتل فی سبیل اللہ, آپ اللہ کے راستے میں جہاد کرو, جنگ کریں, اور آگے فرمایا وحرز المؤمنین, اور مومنوں کو ترغیب دیتے رہیے. یعنی ایک تو خود جہاد کیجئے اور دوسرا جو مسلمان ہیں جو مومن ہیں ان کو ساتھ ساتھ جہاد کی ترغیب دیجئے. تو اب جو آیت پڑھی ہے اس میں سفارش کا مضمون ہے, یعنی کسی کو سفارش کر دینا, اور کوئی سفارش کر دے تو چاہے اس کی سفارش قبول کی جائے یا نہ کی جائے, اگر وہ اس نے اچھی سفارش کی ہے تو اس کو ثواب ملے گا, اور اگر برے کام کی سفارش کی ہے تو اس کو گناہ ملے گا. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کو جہاد کے لیے ابھاریں گے تو چاہے وہ جہاد پر جائیں یا نہ جائیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہرحال اس کا ثواب مل جائے گا. اور منافقین جو دوسروں کو جہاد سے روکتے تھے تو چاہے وہ رکیں یا نہ رکیں, لیکن چونکہ برا کام ہے جہاد سے روکنا تو اس کو ان کا عذاب ملے گا. اسی کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا من یشفع شفاعتن, جو شخص کوئی اچھی سفارش کرتا ہے, من یشفع شفاعتن حسنا, جو شخص کوئی اچھی سفارش کرتا ہے, یکل لہ نصیب منہا, تو اس کو اس میں سے حصہ ملتا ہے. ومن یشفع شفاعتن سیئہ, اور جو کوئی بری سفارش کرتا ہے, یکل لہ کفل منہا, اسے اس برائی میں سے حصہ ملتا ہے. وَكَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ مُقِيتًا, اور اللہ ہر چیز پر نظر رکھنے والے ہیں. آیت تو یہ بہت مختصر آج تلاوت کی ہے, لیکن اس میں جو مضمون ہے یہ بہت زیادہ طویل ہے, اور اس آیت کا جو انداز ہے اسی سے ہمیں اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ جو آیت ہے یہ ہمارے معاشرے کی ایک بہت بری خرابی کی طرف نظر کی جا رہی ہے, بہت بڑی بری خرابی بیان کی جا رہی ہے جس کی تفصیل انشاءاللہ آگے عرض کروں گا. تو آیت میں تو یہ ہے کہ جو شخص اچھی سفارش کرے گا اس کو اس میں سے حصہ ملے گا, اور جو شخص کوئی بری سفارش کرے گا تو اس کو اس میں سے حصہ ملے گا, اور اللہ ہر چیز پر نظر رکھنے والا ہے. پھر اس مقیتہ کے بھی تین ترجمے ہیں جو انشاءاللہ آگے میں عرض کروں گا. اس آیت سے ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ سفارش کی دو قسمیں بیان کی گئی ہیں. قرآن پاک میں لفظ تو شفاعت کا ہے لیکن اردو میں اس کا ترجمہ سفارش سے کیا گیا ہے. اس آیت سے پتا چلا کہ سفارش کی دو قسمیں ہیں, ایک اچھی شفاعت اچھی سفارش اور دوسری بری سفارش, یا یوں بولتے ہیں کہ ایک شفاعت حسنہ اور ایک شفاعت سیئہ, بری سفارش اور اچھی سفارش. اس سے یہ پتا چل گیا کہ سفارش جو ہے وہ بری, ہر سفارش بری نہیں, اسی طرح ہر سفارش اچھی بھی نہیں ہے, ہر سفارش بری بھی نہیں ہے, ہر سفارش اچھی بھی نہیں ہے. اور دوسری بات یہ پتا چلی اس آیت سے کہ قرآن کے الفاظ پر اگر ہم غور کریں تو قرآن پاک میں یہ نہیں ہے کہ جب کسی نے اچھی سفارش کی اور اس کی سفارش قبول بھی کی گئی تو ثواب ملے گا, اور اگر کوئی بری سفارش کرتا ہے اور اس کو پورا کیا گیا تو عذاب ملے گا, ایسا نہیں ہے. بلکہ قرآن پاک میں صرف اتنا ہے اچھی سفارش کرو گے تو ثواب ملے گا, بری سفارش کرو گے تو عذاب ہوگا. یہ بات کا معاملہ ہے, اگر اس کی سفارش قبول کر لی گئی پھر کیا معاملات ہوں گے وہ بات کی بات ہے,
लेकिन महज अच्छी सिफारिश करने से ही वो सवाब का मुस्तहिक हो जाएगा और महज बुरी सिफारिश करने से ही वो अजाब का मुस्तहिक हो जाएगा, चाहे उसकी सिफारिश कबूल की जाए या ना की जाए। दूसरी बात, हजरत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने यह बयान फरमाई है कि अच्छी सिफारिश के साथ लफ्ज आया है नसीब और बुरी सिफारिश के साथ लफ्ज आया है किफल। दोनों का तर्जमा हिस्से से किया जाता है, लेकिन आम तौर पर अच्छी चीज के लिए, अच्छे सवाब के लिए, अच्छी चीज के लिए नसीब का लफ्ज आता है और बुरी चीज का हिस्सा बयान करने के लिए किफल का लफ्ज आता है। लेकिन मुफ्ती शफी साहब ने फरमाया कि बाज़े मर्तबा अच्छी चीज के लिए भी किफल का लफ्ज कुरान पाक में आया है, लेकिन आम तौर पर अच्छी चीज के लिए नसीब का होता है और बुरी चीज के लिए किफल का लफ्ज होता है। शफात का माना क्या है? सिफारिश और शफात, जहां जो भी लफ्ज आए मुराद उर्दू में ये सिफारिश ही है। सिफारिश का माना यह है कि एक आदमी कमजोर है लेकिन हक पर है और अपनी बात आगे नहीं पहुंचा सकता, तो अगर कोई शख्स उसकी कुव्वत के साथ, अपनी कुव्वत के साथ इसकी बात आगे पहुंचा देता है तो ये है सिफारिश। लेकिन इसके लिए पहली शर्त क्या है, जायज सिफारिश की पहली शर्त क्या है कि इस शख्स का मुतालबा जायज हो और हक पर हो, और दूसरा ये कि वो शख्स अपनी बात को आगे ना पहुंचा सकता हो। ये दोनों बातें हो जाएं कि एक तो वो आदमी हक पर हो, दूसरा वो अपनी बात आगे ना पहुंचा सकता हो, तो उस सूरत में उसकी बात पहुंचाना ये है सिफारिश। और अगर कोई शख्स खिलाफ हक सिफारिश करता है या दूसरों को इसके कबूल पर मजबूर करता है तो ये बुरी सिफारिश है। बुरी सिफारिश की दो सूरतें, नंबर एक कि जिसकी सिफारिश की जा रही है, तफसील इंशाल्लाह आगे, जिसकी सिफारिश की जा रही है वो हक पर नहीं है। नंबर दो, हक पर तो है लेकिन सिफारिश में मजबूर किया जा रहा है, और यही आजकल होता है। आजकल की सिफारिश का मतलब ये है कि हम आपको मजबूर कर रहे हैं, ये सिफारिश नहीं है, इस पर गुनाह होगा कि किसी को मजबूर कर देना। कुर्बान जाए हमारे उलमा पर, मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि बुरी सिफारिश की मिसाल ऐसी ही है कि एक आदमी आपके पास आया और आकर, जैसे आजकल का ले लें सैलाब का वक्त, आपके पास अगर रो रहा है और हमें पता भी चल गया कि वो शख्स वाकई उसका नुकसान हुआ है, अब क्या करे? एक आदमी कोई आदमी जा रहा था, उसको पकड़ा, मार मार कर उसके 1 लाख रुपए लेकर इस सैलाब वाले को दे दिए कि जी हमने बड़ा अच्छा काम किया है। बताइए इस आदमी को कोई भी कहेगा किसने अच्छा काम किया है? तो दूसरों का माल लेकर उसकी हाजत पूरी कर रहा है। फरमाए इसी तरह एक आदमी आजाद है, उसकी अपनी एक राय है, जिस राय पर वो चल रहा है, अपना इदारा चला रहा है, चाहे दीनी इदारा हो या दुकान हो या दफ्तर हो, फैक्ट्री हो, जो भी चीज हो, दीन और दुनिया का जो भी इदारा चला रहा है उसके अपने एक उसूल है, अपने एक जवाबित है। अब उसको तोड़कर ये देखना कि मैं तो बड़ा आदमी हूं या मैं तो इसका फुला लगता हूं, अपनी सिफारिश पहुंचा रहा है, तो फरमाया ये नाजायज है, ये तरीका बिल्कुल नाजायज है। हमारे हजरत हकीमुल उम्मत मुजद्दिदुल मिल्लत मौलाना अशरफ अली साहब थानवी रहमतुल्लाह अलैह का क्या तरीका था, हजरत शेखुल इस्लाम हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दामत बरकातहू के खुतबात, इस्लाही खुतबात जिल्द नंबर 1 में हजरत का वाज है जिसका नाम है सिफारिश, जिसका नाम ही है सिफारिश। मैं उसका कुछ खुलासा और मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने जो बातें लिखी हैं उनका कुछ खुलासा आज के दर्स में पेश करूंगा। हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह का उसूल था कि जब वो किसी के लिए सिफारिश लिखते थे तो उसके अल्फाज ये थे, जिसका खुलासा मैं अपने अल्फाज में नकल कर रहा हूं, कि ये आदमी इस काम के लिए मेरे लिहाज से मुनासिब और मौजू है। अगर आपके उसूलों के खिलाफ ना हो, अगर आपको कोई परेशानी ना हो तो आप इसको रख सकते हैं, बस ये होती थी सिफारिश। हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब रहमत बरकात ने फरमाया कि एक साहब मेरे पास आए और उन्होंने मुझसे कहा कि मुझे सिफारिश लिखकर दे दें, तो मैंने जब इनको ये अल्फाज लिखकर दिए तो फरमाया ये आपने क्या लफ्ज लिखे हैं, साफ साफ लिखे मुझे ये जगा दें, ये सिफारिश नहीं है। सिफारिश का मतलब हजरत ने फरमाया कि तवज्जो दिलाना है, बस सिर्फ ये मतलब है सिफारिश का कि मैं आपकी इस जानिब तवज्जो दिला रहा हूं कि ये जो आदमी आपको इस जगह पर जो आदमी चाहिए उसके लिए ये आदमी मुनासिब है। हजरत वाले साहब अहमद बरकातों को आप देखते हैं, सुनते भी हैं, हजरत फरमाते हैं कि मैं रिश्तों के मामले में नहीं आता,
लेकिन बाज़े मामला कभी ऐसे हुए भी हैं। तो एक साहब हज़रत वाले साहब अहमद बरकातुम के पास आए अपनी बहन के रिश्ते के लिए कि कहीं रिश्ता करो, बल्कि पूछा कि फुला आदमी कैसा है। जी रिश्ता नहीं करवाया, बल्कि उन्होंने पूछा कि आपके फुला साथी है अभी बहन में मौजूद भी है, उनसे मैं चाहता हूं कि मेरे बहन का निकाह हो जाए, तो आपका क्या है। हमारे जैसा होता कहता है जी जी बिल्कुल जबरदस्त है, हमारी पूरी तहकीक है। लेकिन हजरत वाले साहब अहमद बरकातुम फरमाते हैं कि आज तक की गारंटी है, कल की गारंटी नहीं है। क्या प्यारे अल्फाज है, अब खुद जो करना है करो, वरना अगर हम कहते हैं जी हमारी तो गारंटी है, अब बाद में लड़ते हैं। क्या फरमाते हैं कि आज तक की तो गारंटी है, कल का कोई नहीं, कल की अपनी गारंटी नहीं, अपने बेटे की भी गारंटी नहीं। आज तक की मेरे सामने इनके हालात हैं, इनके मामलात हैं, इनके अखलाक हैं, सब चीजें मेरे सामने हैं, आज तक के हिसाब से गारंटी है, कल की गारंटी। कितने कीमती अल्फाज हैं, कितने प्यारे अल्फाज हैं कि सिफारिश की सिफारिश हो गई और अपने जिम्मे बात नहीं ली, अब आप जो चाहे तहकीक करें। खुदा ना खास्ता कल को कोई मामला आए, हजरत आपने तो गारंटी ली थी। नहीं, हमने आज तक की गारंटी ली है, कल को किसी के हालात बदलते हैं तो उसकी जिम्मेदारी नहीं है। तो फरमाया कि जिससे सिफारिश की जा रही है, सिफारिश का मतलब है तवज्जो दिलाना। और एक और बात फरमाई हजरत ने कि सिफारिश का मतलब है मशोरा, सिफारिश का मतलब है मशोरा। और तीसरी बात फरमाई कि सिफारिश का मतलब है गवाही देना। देखिए एक लफ्ज सिफारिश है, ये मेरी कोई बात नहीं है, हमारे बुजुर्गों की बात है। नंबर एक सिफारिश का मतलब है तवज्जो दिलाना, नंबर दो सिफारिश का मतलब है मशोरा, नंबर तीन सिफारिश का मतलब है गवाही। अब पहले का मतलब तो बता दिया कि सिफारिश का मतलब है तवज्जो दिलाना, दूसरा भी तकरीबन वाजे है कि सिफारिश का मतलब होता है मशोरा। और अल मुस्तशारु मुतमनुन, हदीस शरीफ में आता है कि जिससे मशोरा किया जाए वो अमानतदार है, अमानतदार है। और अमानत में खयानत करने वाला मुनाफिक की निशानी उसके अंदर है। एक हदीस दूसरी हदीस से जोड़िए, जिससे मशोरा किया जाए वो अमानतदार है और अमानत में खयानत करने वाला मुनाफिकों की निशानी उसके अंदर एक है। अब जो वो अपने आप अमीन, एक आदमी ने मशोरा किया है उस पर अमानतदारी के साथ उसको मशोरा देना, और ये इस पर तफसीली मज़मून गुजर चुका, आज मौका नहीं है। लेकिन मशोरे पर अमल करना वाजिब नहीं है, इसी तरह सिफारिश पर अमल करना भी वाजिब नहीं है। दलील, महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी सीरत, हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा की एक बांदी थी, पहले जमाने में इसका दस्तूर था, बांदी थी हजरत की, जिनका नाम था हजरत बरीरा रजी अल्लाह तआला अन्हा। तफसीली मसला है वो यहाँ, इसका मौका नहीं ना वो यहाँ का मौजू है, जो यहाँ की जरूरत है मैं वो बयान करूंगा। हजरत बरीरा रजी अल्लाह तआला अन्हा को हमारी माँ हजरत सिद्दीका कायनात हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने आजाद कर दिया। जब वो आजाद हो गई तो उनका जो निकाह हजरत मुगीस रजी अल्लाह तआला अन्हु से हुआ था उसमें उनको इख्तियार मिल गया, शरई मसाइल है उसका मौका नहीं है। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने, हजरत बरीरा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि मैं अब मुगीस के साथ नहीं रहना चाहती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत मुगीस रजी अल्लाह तआला अन्हु को देखा कि वह मदीने की गलियों में जारो कतार बरीरा रजी अल्लाह तआला अन्हा को याद करके रो रहे हैं, और इतना रो रहे हैं कि इस्लाही खुतबात में हज़रत शेख़ुल इस्लाम साहब अहमद बरकातुम ने लिखा कि उनकी दाढ़ी से आंसू बह रहे थे कि मेरी बीवी मुझे छोड़कर जा रही है। हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा तरस आया और हजरत बरीरा रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास पैगाम भिजवाया कि ऐ बरीरा, मेरा तुम ऐसा करो मुगीस के साथ रिश्ता कायम रखो, खत्म मत करो, कुर्बान जाए सहाबियात पर और सहाबा पर। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिजाज समझते थे। अर्ज किया कि ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मशोरा है या हुक्म है? अगर आपका हुक्म है तो सर आंखों पर, हम तो, ये हदीस में नहीं मैं वैसे अर्ज कर रहा हूं, हम तो जान देने के लिए तैयार बैठे हैं, हम तो माल फिदा करने के लिए, औलाद कुर्बान करने के लिए तैयार बैठे हैं, रिश्ता क्या चीज है, मैं हाजिर हूं, मैं कुर्बान हूं। लेकिन अगर आपका मशोरा है तो मैं माजरत चाहती हूँ। फरमाया कि मेरा मशोरा है, फरमाया मैं माजरत चाहती हूँ। कोई वही नहीं आई। आज अगर कोई बोल दे अपने शेख को, कहेंगे तो बड़ा गुस्ताख है, इसको शेख का अदब ही नहीं पता। इसीलिए हजरत फरमाते हैं मशवरा देते हैं। इसी तरह वालदेन को हुक्म है, बच्चों को हुक्म मत दें, मशवरा दें। अगर हुक्म दिया तो उसको पूरा करना जरूरी हो जाएगा, मशवरा दें ताकि वो आजाद रहे। देखें कोई वही नहीं आई,
और फिर मशवरा भी किसका था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मशवरा था। हुजूर के मशवरे से कोई बेहतर मशवरा हो सकता है? लेकिन उसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज नहीं हुए। यही है सिफारिश। तो सिफारिश की एक सूरत कि ये तवज्जो दिलाना है, दूसरा कि ये मशवरा है, और तीसरा जिसकी तफसील आगे अर्ज करूंगा, तीसरा ये गवाही है। अब अगर कोई आदमी किसी के लिए सिफारिश करता है तो वो ये गवाही दे रहा है कि मेरे जहन के मुताबिक ये बिल्कुल हक पर है, यही इसका अहल है और ये इसके लिए मौजू है, लेकिन वो उसके लिए मुनासिब नहीं होता। तफसीलात हम सबको पता है कि किस किस तरह किस किस जगहों पर लोगों को किस किस तरह भर्ती किया जाता है दुनियावी लालच के लिए, कितना बड़ा गुनाह है, वो आगे इंशाल्लाह ताला में अर्ज करूंगा। तो सिफारिश की हकीकत ये है कि जिससे सिफारिश की जा रही है उसको सिर्फ तवज्जो दिलाना मकसूद होता है। अब जो बात बयान हुई उसका खुलासा यह है कि जो शख्स किसी के जायज हक और जायज काम के लिए जायज हक जायज काम के लिए जायज तरीके पर सिफारिश करे तो इसको सवाब मिलेगा, लेकिन शर्त यह है कि उस बंदे को फायदा पहुंचाना मकसूद हो, सवाब हासिल करना मकसूद हो। आगे एक और खराबी हमारी, एहसान जतलाना मकसूद ना हो। बताइए ये भी कितना है। सिफारिश कर ली, सिफारिश भी सही थी, जायज भी सिफारिश थी, आदमी भी मुनासिब था, सब चीजें थी, लेकिन उससे वो उसको एहसान जतलाता है, उससे कोई फायदा हासिल करना चाहता है, जिसकी तफसील आगे आएगी कि रिश्वत है, इसलिए मैंने इसको तुम्हें इस औहदे पर पहुंचा रहा हूं ताकि कल को तुम मेरे काम निकलवाओ, इसलिए ताकि तुम मेरी दावतें करो, इसलिए कि तुम्हें इतनी बड़ी जो कमाई होगी इन हराम की रिश्वत की कमाई, उसके जरिए मुझे गाड़ी हदिया करो, मुझे घर हदिया करो, इसलिए मैं ये काम कर रहा हूं। सबका सब किफलुम मिन्हा है, अजाब है अल्लाह ताला का, जो आगे इंशाल्लाह तफसील आएगी। रिश्वत है, ये गुनाह है, ये सिफारिश नहीं है, ये फिर बुरी सिफारिश हो जाएगी। और इसी तरह जो किसी नाजायज काम के लिए या नाजायज तरीके पर हिस्सा सिफारिश करेगा इसको अजाब का हिस्सा मिलेगा। अब बात हिस्सा मिलने का मतलब ये है, जिस शख्स से सिफारिश की गई है वो जब इसका काम कर दे तो जिस तरह काम करने वाले को सवाब मिलेगा इसी तरह सिफारिश करने वाले को भी सवाब मिलेगा। इसी तरह किसी ने नाजायज काम की सिफारिश की तो सिफारिश करने वाला भी गुनाहगार होगा, जिसने सिफारिश कबूल की वो भी गुनाहगार होगा, इन सबको अजाब होगा, चाहे फिर वो उसकी सिफारिश के जरिए काम हो या काम ना हो। देखे जायज सिफारिश की सवाब है, चाहे सामने वाला कबूल करे ना करे, गुनाह की सिफारिश की, बुरी सिफारिश की, तो वो गुनाहगार होगा, चाहे उसकी सिफारिश की वजह से उसका काम हो या ना हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम सिफारिश किया करो तुम्हें सवाब मिलेगा, तुम सिफारिश कर दो तुम्हें सवाब मिलेगा, फिर अल्लाह अपने नबी के जरिए जो फैसला फरमाए उस पर राजी हो जाओ। ये है हदीस शरीफ। दोबारा पढ़ता हूँ कि तुम सिफारिश किया करो तुम्हें सवाब मिलेगा, फिर अल्लाह अपने नबी के जरिए जो फैसला फरमाए इस पर राजी रहो। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में था। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से चले गए, अब भी ये हुक्म बाकी है, तुम सिफारिश किया करो, अब जो फैसला हो उस पर राजी रहो, तुम्हें उसका सवाब मिल जाएगा। तुम्हें इससे गर्ज नहीं होनी चाहिए कि महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमने सिफारिश की, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी सिफारिश पूरी नहीं की तो बुरा मानना शुरू कर दिया। नहीं, हमारा काम तुम्हारा काम यह है कि सिफारिश करो, फिर जो फैसला हो उस पर राजी रहो। इस हदीस से मालूम हुआ कि जिसकी सिफारिश की गई है इसका काम पूरा हो या ना हो इसमें हमारा दखल नहीं होना चाहिए। सिफारिश के खिलाफ होने पर नागवारी भी नहीं होनी चाहिए। बुरा मानते हैं कि जी हमने उन पर सिफारिश की नहीं। हमारे दारुल इफ्ता में दाखिले का वक्त एक तालिब इल्म हजरत मुफ्ती नईम साहब रहमत बरकातहू के उस्ताद की सिफारिश लेकर आ गया। अब देखें उलमा माशाल्लाह समझते हैं सिफारिश किसे कहते हैं। हजरत मुफ्ती नईम साहब रहमत बरकातहू के एक उस्ताद की सिफारिश लेकर आया, उनका लेटर हेड भी है, मोहर भी है, दस्तखत भी है, लेकिन हजरत मुफ्ती नईम साहब रहमत बरकातहू ने फरमाया कि सिफारिश थी, हजरत को उसका सवाब मिल गया, लेकिन हम अपने जाब्ते से मजबूर हैं, हमारी दाखिला कार्रवाई पूरी हो चुकी है। ये अब उस्ताद भी नाराज नहीं हुए, उस्ताद भी नाराज नहीं हुए। मेरे पास एक मेरे उस्ताद का फोन आया, कोयटा में होते हैं, और उस्ताद का फोन, आदमी फोन आता है उसकी वक्त हिल जाता है।
कि जी उस्ताद हजरत खैरियत फलां तालिब इल्म है और मैं उसकी मसनून सिफारिश करता हूँ, कोई जबरदस्ती नहीं है, अगर आपके यहाँ गुंजाइश है तो कर दीजिए वरना नहीं, कोई वजह थी मुझे याद नहीं, मैंने उनको ठीक है सही है। हजरत वाला रहमतुल्लाह अलैह के बहुत प्यारे खलीफा का फोन आया, आप सब जानते हैं उनको, और फरमाए दो तालिब इल्म हैं मुझसे ताल्लुक वाले हैं, अगर आपके यहाँ गुंजाइश। देखिए ये वो हजरात जो बातें समझते हैं उनका भी नहीं हुआ। फिर मेरे एक और उस्ताद का फोन आया, बहुत मेरे उनके मेरे ऊपर एहसान आते हैं, उनका फोन आया, अब तो बिल्कुल ही हालत खराब हो गई कि या अल्लाह इसका क्या करें। उस्ताद उनका भी यही है, देखो बेटा कोई जबरदस्ती नहीं है, अगर हो गया तो अच्छी बात है, नहीं हुआ तो मैं नाराज बिल्कुल भी नहीं होऊंगा, ये है सिफारिश। अब उन उस्ताद को या हजरत के जो खलीफा हैं जिन जिन की मैंने दो तीन मिसालें दी, उन सबको सिफारिश का सवाब मिल गया। अगर ये इनके लिए नहीं कह रहा, ये तो अल्लाह वाले हैं, अगर वो जो सिफारिश करे वो बुरा मानता है तो उसने बुरी सिफारिश कर दी, बुरी सिफारिश की, तो सिफारिश जिसने की उसको उसका सवाब मिल जाएगा, चाहे उसकी सिफारिश पर अमल हो या ना हो। और जो सिफारिश को झूठी गलत सिफारिश करता है, गलत हक पर नहीं है उसके लिए सिफारिश करता है, या जबरदस्ती सिफारिश करता है, बोझ डालता है, ये आपको करना ही करना पड़ेगा, ये सब चीजें नाजायज हैं। सिफारिश का उसूल ये है कि आदमी सिफारिश करके फारिग हो जाए, इसको कबूल करने पर मजबूर ना करे, जिसको हमारे हजरत फरमाते हैं कि जो हजरत की किताब है चंदा मशोरा हदीये के आदाब, के मशोरा दिया और भूल गए, टो नहीं लगाई कि मेरे मशोरे पर अमल किया या नहीं किया, ऐसा नहीं। और अगर मशोरा दिया उन्होंने उसके खिलाफ किया और उसको नुकसान हो गया, अब ये कहना भी जायज नहीं है, देखा हमारी बात नहीं मानी ना तभी तो नुकसान हुआ आपका, अगर हमारी बात मान लेते हमारे मशोरे पर आप चलते तो आज ये वक्त ना आता, ये सब चीजें नाजायज हैं। फिर वो जब आया दोबारा मशोरे के लिए, जाओ जाओ मशोरे दें, जाया थोड़ी करते हैं अपना मशोरा, आपका मशोरा भी दें आपको वक्त भी दें और आप हमारी बात मानते ही नहीं है। लेकिन याद रखें ये आम हालात में है, कभी किसी को शेख कहते हैं कि मैंने तुम्हें इस्लाह के लिए मशोरा दिया तुमने माना नहीं, अब कह रहे जो शेख ने भी ये कह दिया, वो इस्लाही मामला अलग है, इस्लाही मामले के शेख भी यही कहता है कि हमारा मशोरा है। तो ये है सिफारिश का उसूल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाकया बयान किया, मुफ्ती शफी साहब फरमाते हैं ये थी, मैंने आज हजरत के अल्फाज तक लिखे हैं ताकि बरकत उन्हीं अल्फाज में हो, ताकि मजमून और बहुत तवील है, मैं तो बहुत मुख्तसर करके बयान कर रहा हूँ, हजरत शेखुल इस्लाम साहब का पूरा इस पर वाज है, जैसे मैंने अर्ज किया। ये थी सिफारिश की हकीकत जो बायस अजर व सवाब थी, पूरे सबक का दर्स का खुलासा, ये थी सिफारिश की हकीकत जो बायस अजर व सवाब थी, लेकिन लोगों ने इसका हुलिया बिगाड़ दिया है, ये दर हकीकत सिफारिश नहीं बल्कि दबाव डालना है, अगर इनकी सिफारिश ना मानी जाए तो नाराज होते हैं बल्कि दुश्मनी पर उतर आते हैं। अब हजरत मुफ्ती आशिक इलाही साहब रहमतुल्लाह अलैह का बड़ा अजीब व गरीब मजमून में अर्ज करता हूँ, जिस तरह अच्छी सिफारिश करने पर सवाब है इसी तरह बुरी सिफारिश करने पर पकड़ भी है, और बुरी सिफारिश करना गुनाह है। अब सुनिए बुरी सिफारिश, कोई शख्स किसी गुनाह के काम में लगना चाहता है, किसी ऐसे महकमे में मुलाजिमत चाहता है जो हराम है, सूदी बैंक में काम करना चाहता है, और हमने ये सोचकर कि मेरा भांजा है या भतीजा है या फुला है या महल्ले का है या मेरे दोस्त का बेटा है, चलो उसको सिफारिश लिखकर दे दो, ये सूदी बैंक में काम करेगा, एक दो लाख रुपए इसके घर में आने लगेंगे, ये चूंकि सूद हराम है तो उसकी उस जगह पर नौकरी दिलाना ये भी हराम है। तो कोई शख्स किसी गुनाह के काम में लगना चाहता है, किसी ऐसे महकमे में मुलाजिमत चाहता है जो हराम है, सूद या जुआ का कारोबार करना चाहता है, हराम चीजें बेचने के लिए दुकान करने का इरादा रखता है, तो ऐसे शख्स के लिए सिफारिश करना हराम है। जी आप इनको जगह दे दीजिए कि यहाँ पर बैंक बनाना चाहते हैं, या आप इनको जगह दे दीजिए यहाँ पर ये फिल्मों की वो कैसेट हो जो भी है, या फुला को किसी को गुनाह की राह पर लगा दिया, उस गलत नौकरी पर लगा दिया, सबके सब हराम है। तो ऐसे शख्स के लिए सिफारिश करना हराम है, और ये शफाअत सैया यानी बुरी सिफारिश है। बहुत से लोग ये देख लेते हैं कि ये हमारा अजीज है या किसी दोस्त का लड़का है,
उसके लिए सिफारिश कर देते हैं और ये नहीं देखते कि किस मकसद और किस अमल के लिए सिफारिश कर रहा हूँ, ये अमल और ये मकसद हराम है या हलाल, गुनाह है या सवाब। गुनाह की सिफारिश करके गुनाह में शरीक हो जाते हैं। जिसके लिए सिफारिश की है, जिसके लिए सिफारिश की है, वो जब तक गुनाह का काम करता रहेगा, उसके जेरे असर जो लोग गुनाह करेंगे, इन सब के गुनाह में सिफारिश करने वाले की शिरकत रहेगी। इसी तरह एक आदमी पर्चे चेक कर रहा है, हमें पता चल गया कि ये बोर्ड के फुलां पर्चे चेक कर रहा है, उसके पास जाकर चले गए और आकर कहा कि जी हमारी सिफारिश, ये हमारे नंबर है, हजरत शेख इस्लाम साहब दामद बरकातुम के साथ पास कोई दुनियावी इदारे के पर्चे आए थे चेक करने के लिए। फरमाए नेक लोग, शरीफ लोग, दाढ़ी रखने वाले, इबादत गुजार आ रहे हैं कि ये नंबर है, इनके नंबर आप बढ़ा दीजिए। क्या सब इतना बड़ा गुनाह है? वजह दुनिया को सब कुछ समझा हुआ है। इसी तरह बुरी सिफारिश में ये भी बहुत तफसील का मौका नहीं है, किसी पर हद लगने वाली है। हद यानी सजाएं, इस्लामी सजाएं, हाथ काटने की या कोड़ों की या पत्थर मारने की सजा, जो इस्लामी सजाएं, अभी इनकी तफसील का मौका नहीं, इंशाल्लाह छठे पारे में तफसील से आएंगी। अब कोई शख्स इसके दरमियान में आ जाता है, उसके बारे में अल्लाह की हुदूद में से किसी हद के बारे में जिसकी शफायत हायल हो गई, तो उसने अल्लाह का मुकाबला किया। आज ये कितना हो रहा है, आज ये कितना हो रहा है, अल्लाह ताला की जो सजाएं जो अल्लाह ताला ने मुकर्रर की हैं, ये माफ करने का अमीरुल मोमिनीन बादशाह को भी हक नहीं है। जो सजाएं बयान की गई हैं, कोई माफ नहीं कर सकता है। तो फरमाया तो उससे अल्लाह का मुकाबला किया और जिसके बारे में झगड़ा किया, हालांकि वो जानता है कि वो बातिल है, तो बराबर अल्लाह की नाराजगी में रहेगा जब तक बाज आ जाए। और जिस किसी ने किसी मोमिन के बारे में ऐसी बात कही जो उसमें नहीं है, तो अल्लाह ताला इसे दोजखियों के जिस्मों से निकलने वाले खून पीप में ठहरा देगा, यहां तक कि वो अपनी कही हुई बात से निकल जाए। कैसे निकलेगा वहां पर? मोमिन के बारे में ऐसी बात कहना जो उसमें नहीं है, इसको कहते हैं बोहतान। एक है गीबत, और गीबत तो कहते हैं कि पीठ पीछे किसी की बुराई करना। और बाद लोग अच्छा करके उसके सामने कह सकते हैं, नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गीबत का मतलब खुद बयान किया कि गीबत कहते हैं किसके हैं। फरमाया जिक्रो का अखा का बिमा यकरा, कि तुम्हारा अपने भाई का इस तरह तस्करा करना जो उसको बुरा लगे, ये गीबत, चाहे वो सामने हो या ना हो। ये जो कहा जाता है ना कि पीठ पीछे बुराई, ये इसलिए कहा जाता है कि आमतौर पर किसी की मुंह पर उसकी बुराई करना आसान नहीं होता। ये छोटे बच्चे बैठे हैं, इनकी कोई उनके सामने बुराई कर ले, ये छोटा बच्चा भी अपना दिफा करेगा, बड़ा तो और ज्यादा दिफा करेगा, इसलिए पीठ पीछे। वरना गीबत के लिए जरूरी नहीं है कि पीठ पीछे बुराई की जाए। अपने भाई का इस तरह तस्करा करना जो उसको बुरा लगे, ये है गीबत, चाहे वो हो या ना हो। एक सहाबी ने अर्ज किया कि ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर वो बात उसके अंदर मौजूद हो तो? फरमाए तभी तो गीबत है, अगर वो बात उसके अंदर मौजूद नहीं फिर तो वो बोहतान है, जो उससे भी बड़ा गुनाह है, जिस पर वही इस हदीस शरीफ में मौजूद है। तो अल्लाह ताला ने जराइम की जो हदूद बे मुकर्रर फरमाई है, उनके रुकवाने के लिए सिफारिश करना हराम है। आप एक औरत ने चोरी कर ली थी, बड़े खानदान की औरत थी, चोरी कर ली थी, हुक्म था हाथ काटे जाएंगे। जब ये फैसला हुआ तो बाज़ हज़रात ने हजरत उसामा बिन ज़ैद रजी अल्लाह ताला अन्हु को आमादा किया कि आप जाइए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सिफारिश कीजिए। हुजूर के महबूब थे हजरत उसामा बिन ज़ैद रजी अल्लाह ताला अन्हु। वो जब पहुंचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज हो गए, खुतबा दिया और फरमाया तुमसे पहले लोग इसीलिए हलाक हुए कि कोई ऊंचे खानदान का शख्स चोरी करता तो उसे छोड़ देते थे, कमजोर आदमी चोरी करता तो उस पर हद कायम कर देते थे। आगे फरमाया कि अल्लाह की कसम, अगर फातिमा बिनते मोहम्मद भी चोरी करती, खुदा ना खास्ता ब्रैकेट में लिखा है, हम कहेंगे लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये नहीं फरमाया था। हुजूर ने फरमाया कि लौ अन्न फातिमा बिनत मोहम्मद सरकत लकतातु यदा, अगर मेरी बेटी भी चोरी करती मैं उसके हाथ भी काट लेता, मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। तो फरमाया जिस तरह गुनाह के कामों के लिए सिफारिश करना हराम है, अब आजकल का सबसे बड़ा मसला, इसी तरह से ना अहल के भी सिफारिश ना करे। अहल नहीं है उसको उस पोस्ट पर ओहदा दिया जा रहा है, क्योंकि जिस शख्स को कोई छोटा बड़ा मनसब या ओहदा मुलाजमत दिलाई जाए, अगर उसका अहल नहीं हो तो इसमें हुकूमत की और अवाम की खयानत है, और ना अहल के लिए सिफारिश करना धोखा और फरेब है। सिफारिश करने में सिर्फ अपने और पराए को ही ना देखे, बल्कि हलाल और हराम को भी देखे और ना अहल और अहल को भी देख लिया जाए।
کیسا مضمون ہے بتائیے، کتنا ہم اس میں کوتاہی کر رہے ہیں، کس کس طرح سفارش کی جا رہی ہے، کتنا بڑا یہ گناہ ہے۔ آگے جو بات میں نے عرض کی تھی کہ جس طرح جھوٹی، جس طرح غلط سفارش کرنا جائز نہیں ہے، اسی طرح اس پر کوئی معاوضہ لینا کہ جی میں آپ کے لیے سفارش تو جی آج کل تو اتنا ہے اتنا ہے، لوگ آ کر روتے ہیں، مولانا ہم کیا کریں، ہم اتنے اچھے میرے نمبر آئے ہیں، اب یہ دیکھیں میں ہر طریقے سے اس پوسٹ کا اہل ہوں لیکن میرے پاس رشوت نہیں ہے جس کی وجہ سے مجھے یہ عہدہ نہیں مل رہا، اور فلاں جس کو ملا ہے وہ ہر اعتبار سے مجھ سے کمزور ہے لیکن اس کو عہدہ مل رہا ہے۔ یہ ایک گناہ نہیں ہے، اس کے ساتھ کئی کئی گناہ ہیں، جھوٹی سفارش کا گناہ ہے، دوسرے کا حق مارنے کا گناہ ہے، جو اہل نہیں تھا اس کو عہدہ دلا دیا، یہ حرام ہے، ایک حرام نہیں کئی کئی حرام ہیں۔ آج کہتے ہیں کہ مولانا بڑی کرپشن بہت ہے، اس کے لیے بیان کریں، اسی طرح ایک آدمی تھا وہ کسی مولوی کے سر لگ گئے اور امام صاحب جمعے کا بیان کر رہے تھے، جمعے کے بیان کے دوران یا جمعے کی دعا کے دوران پیچھے سے ایک صاحب بیٹھے تھے، کہا مولانا کرپشن بہت ہے اس کے لیے دعا کریں آپ، کرپشن بہت ہے اس کے لیے دعا کریں۔ حضرت بہت ہوشیار تھے، حاضر جواب تھے، کہنے لگے ہاں بات تو صحیح ہے لیکن یہ بتائیے میرا، مجھے مسجد میں ایک 5,000 کا نوٹ ملا ہے وہ بتا دے کس کا ہے۔ تو اسی آدمی نے کہا حضرت میرا ہے، اور میں پہلے اپنے آپ کو تو صحیح کرو، میرا اپنا نوٹ ہے، پہلے اپنے آپ کو تو صحیح کرو، خود کے 5,000 کے پیچھے پڑے ہو اور حکمرانوں کو برا بلا کہہ رہے ہو کہ وہ کرپشن کر رہے ہیں۔ میرے تایا رحمت اللہ علیہ فرما، جملہ تو جو تھا وہ میں پورا بیان نہیں کروں گا یہاں پر مناسب نہیں، لیکن ان کی بات کا جو خلاصہ ہے وہ بڑی زبردست بات تھی، فرمایا کہ ہر ایک کو جس کے جتنی وسعت ہوتی ہے وہ اس کے حساب سے کرپشن کر دیتا ہے، اللہ ماشاء اللہ ہر جگہ ہوتا ہے۔ تم ان کو کہتے ہو خود، ہمارا اپنا کیا حال ہے، اپنی کرپشن نہیں دیکھتے، خود جو بےمانیاں کر رہے ہیں وہ نہیں دیکھتے، جو جھوٹی سفارشوں میں لا کر دوسروں کو رکھ رہے ہیں وہ نہیں دیکھتے، اور ہر وقت حکمران برے ہیں، حکمران برے ہیں۔ پہلا درس قرآن جو چھپا تھا حضرت والد صاحب دامت برکات ان کی دعاؤں سے، حکمرانوں کو چھوڑیں فی الحال، اس بیان میں یہی تھا، ہم جو غلط بیانیاں کر رہے ہیں، ہم جس طرح ناجائز طریقے سے مال کما رہے ہیں، جس طرح دھوکہ دے رہے ہیں، پہلے اس کو تو ختم کریں، جو ہمارے کرنے کے کام ہیں وہ کام تو ہم کرتے نہیں ہیں، اور آئے ان کو کہنے جن تک ہماری آواز بھی نہیں پہنچ سکتی۔ اپنے آپ کو صحیح کرنا ہے، او انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو آگ سے بچاؤ، اپنے اولاد کو آگ سے بچاؤ۔ جب پڑھایا جا رہا ہے اس وقت یہ ذہن بناتے ہیں کہ بیٹا یہ ڈگری حاصل کرو، اس کے ذریعے تمہیں یہ عہدہ ملے گا، اس کے ذریعے تمہیں اس طرح حرام پیسے ملیں گے، جب جس کا ذہن ہی یہی بنا ہوا ہو وہ کیا کام کرے گا۔ تو عرض کر رہا ہوں کہ جس سفارش پر کوئی معاوضہ لیا جائے وہ رشوت ہے اور حرام ہے، اسی طرح ہر طرح کی رشوت داخل ہے، خواہ وہ مالی ہو یا اس سفارش کے بدلے اپنا کوئی کام اس سے لیا جائے۔ تفصیل عرض کر دی، اب اس آیت کی مزید تفصیل کہ اچھی سفارش کیا ہے اور بری سفارش کیا ہے۔ کسی مسلمان کے لیے اللہ تعالی سے دعا مانگنا یہ بھی اچھی سفارش ہے، یہ کیا ہے، اللہ تعالی سے سفارش ہو رہی ہے۔ کسی مسلمان کے لیے اللہ تعالی سے دعائیں مانگنا یہ بھی، یعنی جس کو کہتے ہیں غائب کی دعا، غائب کے لیے قبول ہوتی ہے، یہ بھی شفاعت حسنہ میں داخل ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنے مسلمان بھائی کے پیٹھ پیچھے اس کے لیے دعا کرتا ہے تو فرشتہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بھی یہ عطا کرے، تجھے بھی یہ عطا کرے۔ معلوم ہوا اگر کوئی چیز چاہیے ہمیں تو وہ چیز اپنے کسی مسلمان بھائی کے لیے مانگ لیں، حج پر جانا ہے، اے اللہ میرا فلان دوست ہے اس کو حج پہ بھیج دے، فلان رشتہ دار ہے اس کو بھی حج پہ بھیج دے، فلان رشتہ دار اس کو سب کے لیے دعائیں کریں، فرشتہ کیا کہتا رہے گا، اللہ اس کو بھی بھیج، اس کو بھی بھیج، اس کو بھی بھیج۔ پیسوں کی پریشانی ہے، اپنا دوسروں کے لیے دعائیں کرتے رہیں، جس کو پیٹھ پیچھے دعائیں، مسلمانوں کے لیے دعائیں کہ اللہ تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما دیجئے، اے اللہ فلاں کا یہ کام بنا دیجئے، فلاں نے یہ کہا ہے، تو جب ہم دوسروں کے لیے سفارشیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ ایک فرشتہ مقرر کرے گا جو ہمیں دعائیں دیتا رہے گا۔ دوسری صورت شفاعت کی، صلح کرانا، یہ بھی کتنا اہم، دو لوگوں میں صلح کرا دی، دو دوستوں میں صلح کرا دی، دو رشتے داروں میں صلح کرا دی، دو خاندانوں میں صلح کروا دی، میاں بیوی کے درمیان صلح کروا دی، یہ سب کے سب شفاعت حسنہ ہیں۔ اور بری شفاعت سیئہ کیا ہے، چغلی کھانا، کتنا بڑا گناہ ہے،
चुगली कहते हैं कि नकलुल कलामी अला वजहिल फसाद, बात हुई उसको बिगाड़ के लिए, झगड़े के लिए दूसरों को बता दिया, चुगलियां करा रहा है। गीबत, ये भी बुरी सिफारिश में आता है। इसी तरह बुरी बात जिससे लोगों में झगड़ा फैले, ये भी उसी में आ जाता है। दोबारा तर्जमा अर्ज करता हूँ, मैं यशफा शफातन हसना, जो शख्स कोई अच्छी सिफारिश करता है, यकुल लहू नसीब मिन्हा, तो अल्लाह उसको इसमें से हिस्सा, तो जो शख्स कोई अच्छी सिफारिश करता है, यकुल लहू नसीब मिन्हा, इसको इसमें से हिस्सा मिलता है। वमन यशफा शफातन सैया, और जो शख्स कोई बुरी सिफारिश करता है, इसे यकुल लहू नसीब मिन्हा, इसे इस बुराई में से हिस्सा मिलता है। आखिरी आयत, वकान अल्लाहु अला कुल्ली शयइन मुकीता, जिसका मैंने अर्ज किया था इसके तीन तर्जमे हैं। वकान अल्लाहु अला कुल्ली शयइन मुकीता, और अल्लाह हर चीज पर नजर रखने वाला है। इसके तीन मुकीत, लफ्ज़े मुकीत के तीन तर्जमे हैं। नंबर एक कादिर, पहला तर्जमा है कादिर। नंबर दो हाजिर और निगरान। नंबर तीन रोजी तकसीम करने वाला, रिस्क तकसीम करने वाला। अगर इस मुकीता का तर्जमा कादिर से किया जाए, अब तर्जमा होगा अल्लाह हर चीज पर कादिर है। अमल करने वाले और सिफारिश करने वाले की जजा या सजा उसके लिए दुश्वार नहीं है। कोई अच्छा अमल करता है तो उसको नेकी देना, सवाब देना अल्लाह के लिए मुश्किल नहीं। कोई बुरा काम करता है, बुरी सिफारिश करता है, उसको अजाब देना अल्लाह के लिए कुछ मुश्किल नहीं। दूसरा तर्जमा, अल्लाह हर चीज पर निगरान है। ये बड़ी अहम बात है, अल्लाह हर चीज पर निगरान है। इसको मालूम है कौन किस नीयत से सिफारिश कर रहा है। अब दुनिया में तो कह सकते हैं कि जी मेरी नीयत है ही नहीं, नहीं नहीं मैं तो अल्लाह के लिए सिफारिश कर रहा हूं, और दिल में ये है कि जो मैंने इसको ये ओहदा दे रहा है ना, मैं अपनी जुबान क्यों खराब करूं, ये खुद मेरे जो सिफारिश है मेरे इस एहसान से दबकर मुझे हदिया दिया करेगा। ये अल्लाह को तो पता है, जो करता है तू छुप के अहले जहां से, कोई देखता है तुझे आसमान से, चोरियां आंखों की और सीनों के रास जानता है तू सबको ए बेनियाज। अल्लाह ताला को पता है। दुनिया वालों से तो यही कह रहा है, जी मुझे आपसे कोई गर्ज नहीं है, मैंने तो सिर्फ अल्लाह की खुशी खुशनुदी के लिए एक सिफारिश की है, आप इसके अहल भी है, मैंने कोई जबरदस्ती नहीं की, बस आप लग गए हमारे लिए काफी है, ये हो गया। लेकिन अंदर क्या है अल्लाह ताला को पता है, अंदर क्या है। एक किसी की मदद कर रहा है, और मिसा कोई आदमी हज पे जा रहा है, उमरे पर जा रहा है, अब शौक के साथ उसको हज की बातें मसाइल सिखा रहा है, तरकीबें दे रहा है, सब कुछ है, लेकिन दिल में नीयत यह है कि जब वहां से आएगा तो खजूर और जमजम के साथ साथ कुछ इतर और हदीये भी मेरे लिए रुमाल वगैरह लाएगा, मैंने इसकी मदद की है। अल्लाह को सब पता है, अल्लाह को सब पता है। क्या ही प्यारी तफसीर की मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने, और ये सिर्फ इस मामले में नहीं, हर मामले में ये है कि अल्लाह ताला हर चीज पर निगरान है, इसको मालूम है कौन किस नीयत से सिफारिश कर रहा है, मकसूद सवाब हासिल करना है या रिश्वत हासिल करना है। अल्लाह को सब पता है कि इसको फलां ओहदे पर जो मैंने पहुंचाया है, जुबान से तो कुछ नहीं था लेकिन दिल में नीयत क्या है कि जगह जगह मेरी वाह वाह करेगा, बार बार मुझे हदीये तोहफे देगा, ये भी नाजायज हो जाएगा। तीसरा तर्जमा ये है कि अल्लाह ताला रोजी तकसीम करने वाला है। क्या मतलब, जिसके लिए जो लिख दिया है वो उसको मिलकर रहेगा, तुम्हारे सिफारिश करने से उसको कुछ ज्यादा नहीं मिलेगा, हाँ तुम्हें अलबत्ता सवाब मिल जाएगा। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। मस्तून सिफारिश जो होती है वो यही है कि नंबर एक वो हक पर हो, नंबर एक वो हक पर हो, वो उसका अहल भी हो, और उस सिफारिश पर किसी को किसी पर जबर और जबरदस्ती ना की जाए, और सिफारिश करके भूल जाए कि मैंने कोई सिफारिश की है, याद भी ना रखे, और अगर सिफारिश पूरी ना हो तो बुरा भी ना माने, नागवारी भी ना हो, किसी ऐसा कोई ऐसा अंदाज भी इख्तियार ना करे कि सामने वाला समझे कि जी मुझ पर जबरदस्ती हो रही है, कोई ऐसा अंदाज इख्तियार ना करे, बिल्कुल साफ आपको इख्तियार है। मैंने सिर्फ मसनून सिफारिश की, जैसे मैंने अपने असाज़ा का बताया, हज़रत मुफ्ती नईम साहब दामत बरकातों के असाज़ा का बताया कि हमने सिर्फ मसनून सिफारिश की है कि एक बंदे को रास्ता दिखा दिया है, अब हो ना ना होना अलग, हमें अपना सवाब मिल गया सिफारिश करने का। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। इसमें जो कमी कोताही होती है अल्लाह ताला उस कमी कोताही को दूर फरमा दे, और अगर कोई गलती हो चुकी है तो तौबा का रास्ता तो खुला हुआ है। अल्लाह ताला से खूब हम तौबा करें कि अल्लाह हमसे जो गलती हुई है वो हमें माफ फरमा दीजिए। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, वतुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, वसल्लल्लाहु तआला।